ऑनरेबल व्यूअर्स, मैं आज आप लोगों के बीच सूखी खांसी के इलाज के लिए होम्योपैथिक दवाओं की चर्चा करूंगा, क्योंकि ये जाड़े का सीज़न शुरू हो रहा है और ऐसी परिस्थिति में खांसी का होना स्वाभाविक है। और मुख्य रूप से सूखी खांसी पर आज मैं चर्चा करूंगा और बाद में आपको अन्य खांसियों पर भी चर्चा करूंगा। खांसी, सूखी खांसी एक ऐसी स्थिति है जिसमें गले में खुजली या जलन होती है और खांसी के दौरान बलगम का उत्पादन नहीं होता है। गले में खुजली होती है और जलन होता है और बलगम नहीं बनता है, केवल बिना बलगम के खांसी होती है। ऐसी खांसी को सूखी खांसी कहते हैं। यह वायरस से, एलर्जी से या हवा में प्रदूषण के कारण या ठंडक के कारण, ठंडी हवाओं के कारण ये खांसी शुरू होती है। सूखी खांसी एक आम समस्या है, विशेष तौर पर जाड़े के दिनों में, लेकिन ये लगातार अगर बना रहता है तो व्यक्ति के शारीरिक और मानसिक रूप से थका सकती है। होम्योपैथिक एक सुरक्षित और प्रभावी उपचार विधि है जो बिना साइड इफ़ेक्ट के सूखी खांसी का इलाज करने में मदद कर सकती है। होम्योपैथिक दवाओं का महत्व जो है, होम्योपैथिक एक प्राकृतिक चिकित्सा प्रणाली है जो शरीर को आत्म चिकित्सा तंत्र को उत्तेजित करती है, शरीर की इम्यूनिटी को बूस्ट करती है। यह दवाएं शरीर की सूजन, जलन और अन्य लक्षणों को भी कम करने में मदद करती है। सूखी खांसी के लिए होम्योपैथिक में कई दवाइयाँ उपलब्ध हैं जो व्यक्ति की शारीरिक और मानसिक स्थिति के आधार पर चयनित की जाती है, छांटा जाता है। इसमें से कुछ मुख्य दवाओं की चर्चा मैं यहाँ करूँगा जो आपके लिए उपयोगी होगा, और अगर लाभ होता है, उन दवाओं का सिम्टम आपसे रोग से मिलता है तो इन दवाओं का प्रयोग करें। इसमें पहली दवा जो है, मेन प्रोमिनेंट दवा ब्रायनिया एल्बा। यह दवा सूखी खांसी के लिए सबसे अधिक उपयोग की जाती है जब खांसी शुष्क और थकाने वाली होती हो, और इस दवा की विशेषता यह है कि यह खांसी के दौरान गले में सूजन और दर्द के कारण दर्द भी होता है, और व्यक्ति को खांसी से आराम पाने के लिए बार बार पानी पीने की ज़रूरत होती है क्योंकि मुंह सूख जाता है। यह दवा आमतौर पर उन लोगों के लिए प्रभावी होती है जिनकी खांसी ठंडी हवा के संपर्क में आने या शारीरिक श्रम करने से बढ़ जाती है। यह अगर खांसी मोशन से बढ़ती है, चलने से और बैठने से आराम लगती है, तो उसमें भी यह खांसी में ये काम करती है। सूखी खांसी और कष्टकारी होती है, गले में जलन, दर्द महसूस होता है। व्यक्ति को आराम पाने के लिए पानी पीने की आवश्यकता होती है, उसमें ये दवा काम करती है। दूसरी दवा जो है रूमेक्स क्रिस्पस। यह दवा उन लोगों के लिए है जिनकी खांसी ठंडी हवा, ठंडे पानी या एलर्जी के कारण होती है। खांसी का कारण गले में खुजली और जलन होती है और यह खांसी अधिकतर रात के समय बढ़ती है। खांसी अक्सर एक गहरी, तीव्र और बार बार होने वाली होती है और रात के समय में बढ़ती है। खांसी में गले में खुजली और जलन होती है, रात में खांसी अधिक बढ़ जाती है, ठंडी हवा से खांसी बढ़ती है, उसमें यह दवा काम करती है। तीसरी दवा स्पांजिया टोस्टा। ये दवा जो है विशेष रूप से सूखी कर्कश
और घबराहट पैदा करने वाली खांसी के लिए प्रयोग की जाती है। यह खांसी अचानक शुरू होती है और बहुत तेज़ हो जाती है, साथ ही गले में सूजन और जलन उत्पन्न हो जाता है। यह दवा उन लोगों के लिए, उन रोगियों के लिए विशेष फायदेमंद है जिनके खांसी के दौरान गले में सूखापन और जलन महसूस होता है और यह खांसी हवा की नमी से बढ़ जाती है, हवा की नमी से बढ़ती है। खांसी कर्कश और सूखी होती है, गले में जलन और सूखापन होता है, हवा के संपर्क से खांसी बढ़ती है। और चौथी दवा है हिपरसल्फ। यह दवा उन लोगों के लिए है जिनकी खांसी ठंडी या नमी से बढ़ जाती है। इसमें गले में जलन होती है और खांसी कष्टकारी और तीव्र होती है। यह दवा उन लोगों के लिए उपयुक्त है जिनकी खांसी गहरी और लगातार होती है, विशेष रूप से सर्दियों में बढ़ जाती है। ये सर्दियों में खांसी को रोकती भी है। खांसी गहरी, तीव्र और कष्टकारी होती है, गले में जलन होती है, खांसी सर्दी के कारण बढ़ जाती है। यह सर्दी की भी दवा है। खांसी के दौरान सांस में कठिनाई उत्पन्न होती है, सांस लेने में दिक्कत होती है, तो ये दवा काम करती है। पांचवी दवा है एक्नाइट। यह दवा सूखी खांसी के लिए तब उपयुक्त होती है जब खांसी अचानक शुरू होती है, जैसे कि ठंडी हवा का आघात या शाक के कारण शुरू होती है। खांसी के दौरान व्यक्ति को घबराहट, डर, बेचैनी। एक्नाइट उन लोगों के लिए फ़ायदा करती है जिनकी खांसी के कारण गहरी सांस लेने में कठिनाई महसूस होती है। इसके लक्षण हैं खांसी अचानक और तीव्र होती है, घबराहट और डर का अनुभव होता है, खांसी के दौरान श्वास में कठिनाई होती है। इसके बाद छठवीं दवा है नेट्राम्यूर। यह दवा जो है वो सर्दी में भी काम करती है, छींक आती हो और नाक से पानी बहता हो, उसमें भी काम करती है। दवा उन लोगों के लिए उपयुक्त है जिनकी खांसी मानसिक तनाव, दुख या अत्यधिक भावनात्मक तनाव के कारण होती है। खांसी के साथ गले में सूजन और जलन होती है और व्यक्ति की खांसी के दौरान अधिक मानसिक थकान महसूस होती है। खांसी मानसिक तनाव के कारण अगर उत्पन्न होती है और गले में सूजन और जलन होती है और खांसी के दौरान मानसिक थकान होता है, तो ये नेट्राम्यूर दवा बहुत ही मुफीद है, इसका आप प्रयोग करें। उसके बाद 7वें नंबर की दवा जो है, जो यूज होती है, प्रयोग में लाई जाती है, यह ड्राई कफ के लिए। यह दवा सूखी खांसी के लिए तब प्रयोग में की जाती है जब खांसी अचानक तेज होकर और दर्दनाक होती है, जिसके कारण गले में सूजन और जलन रहती है। इस दवा का उपयोग उन लोगों के लिए किया जाता है जिनकी खांसी तेज बुखार, ठंडी हवा या आघात के कारण होती है। इसके मेन लक्षण हैं खांसी अचानक तेज हो जाना, गले में जलन और सूजन का अनुभव होना, खांसी के साथ बुखार होना, उसमें यह दवा काम करती है। सूखी खांसी का इलाज होम्योपैथिक दवाइयों में से की जा सकती है, बहुत प्रभावशाली ढंग से, क्योंकि ये दवाइयाँ शरीर की प्रकृति को ध्यान में रखते हुए चुनी जाती है। ये हर लोगों के लिए, हर व्यक्तियों के लिए अलग अलग उनके सिम्टम के आधार पर दवाई चुनी जाती है। इसके बावजूद होम्योपैथिक दवाइयाँ विशेषज्ञ से ली जाती हैं। होम्योपैथिक चिकित्सक की सलाह के बाद ही लेनी चाहिए। किसी विशेषज्ञ से दवाओं का चयन व्यक्ति के शारीरिक और मानसिक स्थिति के आधार पर भी किया जाता है और इलाज के लिए सही दवा का चुनाव अत्यंत महत्वपूर्ण होता है। हमेशा ध्यान रखें कि अगर सूखी खांसी लंबे समय तक बनी रहती है और उसमें अन्य लक्षण जैसे बुखार, सीने में दर्द, श्वास में कठिनाई महसूस हो, तो तुरंत डॉक्टर से संपर्क करना आवश्यक हो जाता है। थैंक यू वेरी मच। और इन दवाओं से अगर आप संतुष्ट हों तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, और इसमें कोई कमी हो तो कमेंट भी करें। आपको फ़ायदा नज़र आए तो इसमें कमेंट में भी लिखें।
इसके अलावा अन्य विषयों पर भी मैं तमाम हमारे चैनल पर वीडियो पड़े हुए हैं, उनको आप अवश्य देखें, इससे आपको लाभ होगा। धन्यवाद। थैंक यू।